क्या आपने कभी ये सोचा है कि ट्रेन गुजरने के तुरंत बाद फाटक क्यों नहीं खोल दिया जाता है, थोड़ी देर बाद ही क्यों खोला जाता है? दरअसल भारतीय रेलवे में फाटक दो प्रकार के होते हैं। पहला ऐसे फाटक जो ट्रैक साइड सिग्नल से कनेक्टेड होते हैं और दूसरा ऐसे फाटक जो ट्रैक साइड सिग्नल से कनेक्टेड नहीं होते हैं। तो जब ट्रेन ऐसे फाटक से गुजरता है जो ट्रैक सिग्नल से कनेक्टेड होते हैं तो ट्रेन के फाटक से गुजरने के बाद ट्रेन जब अगले सिग्नल को क्रॉस कर लेती है उसके बाद वहाँ से एक फीडबैक फाटक के पास लगे इस मशीन बॉक्स में आता है, जिसके बाद ही गेटमैन फाटक को खोलते हैं। और दूसरा, ट्रेन जब ऐसे फाटक से होकर गुजरती है जो ट्रैक साइड सिग्नल से कनेक्टेड नहीं होते हैं तो ऐसे फाटक से ट्रेन के गुजरने के बाद गेटमैन अपने नियरेस्ट रेलवे स्टेशन के स्टेशन मास्टर से या कंफर्मेशन लेते हैं कि अब इसके बाद तुरंत कोई ट्रेन है या नहीं, और इसके बाद तुरंत कोई ट्रेन ना होने पर ही गेटमैन फाटक को खोलते हैं।